अगर आपको सर्दी, खांसी, बलगम की समस्या है, तो ये 4 उपाय आपके लिए है। नंबर 1, सुबह में 6 बजे से 10 बजे तक का समय जो है कफ का होता है। तो इस समय में आपको कफ बढ़ाने वाले आहार, फ्रूट्स और दूध का सेवन नहीं करना है। नंबर 2, ज्यादा मात्रा में पानी नहीं पीना चाहिए। जितनी प्यास लगती है उतना ही पीना चाहिए। हो सके तो गुनगुना पानी पीना चाहिए। नंबर 3, हल्दी, तुलसी के पत्ते, अदरक, लौंग और दालचीनी इसका काढ़ा बनाकर आपको सुबह में 1 कप लेना चाहिए। नंबर 4, सीतोपलादी चूर्ण या फिर तालीसादी चूर्ण जो है आधा चम्मच लेकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर आप इसका सेवन सुबह और शाम में 2 टाइम कर सकते हो।